हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द अनदर अनबॉक्सिंग वीडियो। इस वीडियो हमने अनबॉक्स करने जा रहे हैं कीबोर्ड जो कि वायरलेस ब्लूटूथ और साथ ही में ऑप्टिकल है। तो आपने देख लिया होगा थंबनेल में किस तरह इसका इमेजेस है। तो चलिए इसको हम गाइस अनबॉक्स करते हैं। पहले इस रैप को हटा दें। इस कीबोर्ड की लिंक अगर बाय करनी है तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, जो कि शायद सिंगापुर से मंगवाया मैंने इपोमे की तरफ से। इस कीबोर्ड की प्राइस है तकरीबन 6,000 रुपये और इसमें कई सारे वेरिएंट भी आते हैं। आप चाहे तो इसको दूसरा वेरिएंट जो कि लो प्राइस है 4,000 के करीब, और हायर वर्जन भी है जो बहुत महंगा है, उसकी प्राइस आप उस साइट पे जाके देख सकते हैं इपोमे की तरफ से। तो ये देखिए गाइस, पूरा बबल रैप में अच्छी तरह पैकिंग करके उन्होंने दिया है। चलिए तो इसको खोलते हैं। साथ में सामने उनका जो ब्रांडिंग है स्काईलॉन्ग, सामने कुछ नहीं, नीचे भी कुछ नहीं है ज़्यादा प्रिंटिंग। तो चलिए खोलते हैं इसको। खुल जा, कितना टाइम लगेगा भाई। ये ओ हो सेक्सी ब्यूटीफुल गाइस, दिखने में देख सकते हो आप गाइस, दिखने में कितना सुंदर है भाई। और हाँ, ये 60% कीबोर्ड है गाइस। पहले मेनली 60% कीबोर्ड, ऑप्टिकल स्विचेस हैं, मैकेनिकल नहीं है लेकिन ऑप्टिकल है। ये रहा थोड़ा गाइडलाइंस, पूरा RGB का गाइडलाइंस इसमें पूरा गाइस, फुल मोड पूरा RGB। और देखते क्या है इसमें। ओके, तो ये रहे अपनी केबल USB टाइप A टू टाइप C। और क्या है, और क्या है इस बॉक्स में, इस बॉक्स में क्या है गाइस, देखते हैं, रुको। जा सिम सिम, अच्छा। तो ये की कैप्स और की स्विचेस रिमूवल, और साथ ही में अपने को 3 एक्स्ट्रा स्विचेस दिए हुए हैं, थोड़ा सा डिफरेंट शेड के लिए। देख सकते हैं ग्रे शेड है। ये है की कैप स्विचेस रिमूवल। चलो गाइस, तो इसको हम साइड अंदर डाल के साइड में रख देते हैं और बढ़ते हैं अपने मेन कीबोर्ड की तरफ। इसको साइड में रखता हूँ, रुको गाइस। ओके, तो ये रहा, इसको भी उन्होंने रैप करके दिया अच्छी तरह से। ये साउंड आ रहा है ना गाइस, फील ही मज़ा है इसका, मज़ा ही कुछ अलग है, फील ही अलग है गाइस। वो गाइस, सही में बता रहा हूँ, इतना सेक्सी कीबोर्ड देखा नहीं मैंने आज तक। और हेवी भी है क्योंकि इसके अंदर बैटरी लगी हुई है। इसमें तकरीबन 2000 मिली एम्पेयर की बैटरी है, जो कि तकरीबन आपको 24 आवर्स का बैकअप देगी लगातार यूज़ करने के लिए। ये रहा डिलीट कीज, देखो गाइस क्या सेक्सी लग रहा है। तो चलो गाइस, थोड़ा सा हम टेस्टिंग करते हैं। की कैप्स रिमूवल लेके, की स्विचेस रिमूवल लेके इसको निकाल के देखते हैं गाइस कैसा दिखता है। ये रहा स्विच की कैप्स रिमूवल। इसको लो, अंदर दबाओ और सीधा बाहर खींच लो, बस इजी, ये निकल गया। ये बहुत सिंपल है गाइस। इसकी जो फिनिशिंग है गाइस, सही में गजब की फिनिशिंग है। की कैप्स की जो फिनिशिंग सही में है और पूरा टेक्सचर भी सही में है, अच्छा है, बढ़िया है बहुत। मेरे को तो बहुत पसंद आया। और अपन ये निकालते हैं स्विचेस, ये की स्विच निकालते हैं, निकल जाए। अरे निकल, ओ गाइस, फट के हाथ में आ गई थी, बहुत दूर गया था ये। तो साउंड टेस्टिंग करते हैं। ये रहा उसका साउंड टेस्टिंग। गाइस सही में बता रहा हूँ, ये कीबोर्ड की जो फिनिशिंग है ना, बिल्कुल गजब की है। तो चलिए इसका RGB टेस्टिंग। ओ हो गाइस, ये क्या, ये क्या है भाई, सेक्सी ब्यूटीफुल। देख लो गाइस कितना गजब का RGB इसमें मोड है, देख सकते हैं आप लोग, सब लोग। वाओ, सही में भाई, प्यूर ब्यूटी है, ब्यूटी। मज़ा आ गया भाई, मज़ा आ गया।
तो चलो गाइस थोड़ा सा इसमें टेस्टिंग करते हैं, अलग अलग मोड देखते हैं RGB के किस तरह से इसमें अलग अलग मोड है। तो थोड़ा सा वेट करो, सीख रहा हूँ भाई, पहली बार मैंने यूज़ कर रहा हूँ कीबोर्ड। इसमें कुछ अलग अलग मोड है, देखते हैं। और हाँ गाइस, इसमें हम 3 अलग अलग ब्लूटूथ डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं एक साथ में। मतलब अगर एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में अगर आपने को स्विच करना है तो सीधा उसमें शॉर्टकट्स कीज़ हैं वो दबाओ और सीधा डिवाइस चेंज। ये बिल्कुल बढ़िया है गाइज। वायरलेस यूज़ करना है मोबाइल के साथ तो यूज़ कर सकते हो, लेटेंसी बहुत लो है। और वायर्ड यूज़ करना है अपने पीसी के साथ तो वो भी आप पीसी के साथ यूज़ कर सकते हैं गाइज। बहुत सारे मल्टी फंक्शन है इसमें। सेक्सी गाइज, सेक्सी, सही में मज़ा आएगा ये कीबोर्ड देख के मेरे को तो गाइज अगर आपको भी बाय करना है तो नीचे लिंक दिए गए लिंक में आपसे जाके बाय कर सकते हैं। और हाँ, लेकिन इसको आने के लिए कम से कम 1 महीना तो जाएगा ऑर्डर करने के बाद, क्योंकि ये सिंगापुर या कहीं और से या दूर से आता है, इंटरनेशनल है। और साथ ही में इसका ध्यान रखें कि कस्टम पे करना पड़े आपको, शायद प्राइस पे डिपेंड है ये। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ठीक है गाइस, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।